हिमाचल प्रदेश के मंडी जिला में 10 और किन्नौर में एक जगह बादल फटने से जान व माल दोनों का बड़ा नुकसान हुआ। मंडी में अब तक 4 लोगों की मौत और 4 घायल हुए हैं। करसोग के ओल्ड बाजार में 1, धर्मपुर में 1 और गौहर में 2 व्यक्तियों की मौत की पुष्टि हो चुकी है। मंडी के अलग अलग क्षेत्रों में 16 लोग लापता हैं। इनकी तलाश में सर्च एवं रेस्क्यू जारी है। राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अनुसार किन्नौर के रक्षम, मंडी के थुनाग, करसोग के बाईपास, ओल्ड बाजार, रिक्की, गौहर के सियांज, बस्सी, तलवादा, धर्मपुर के सियाटी और भदराना में बादल फटा है। बादल फटने के बाद भारी बारिश से 10 घर और 12 गौशालाएं पूरी तरह जमीन दोज हो गई। उधर मंडी में स्थित बिजनी में निमारणाधीन टनल का एक हिस्सा टूट गया। हादसे के वक्त टनल के मुहाने पर मजदूर थे। सभी ने भागकर अपनी जान बचाई। मंडी के अलग अलग क्षेत्रों में 15 से ज्यादा गाड़ियां भी फ्लैश फ्लड में बह गई। वहीं गौहर के सियांज में 2 घरों के साथ 9 लोग पानी में बह गए। धर्मपुर के सियाटी गांव पर पूरा पहाड़ दहा छा गया। इससे गांव के 2 घर और 5 गौशालाएं ढह गई। और